हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल हिडन हैप्पीनेस एंड वेलकम टू माय बर्ड फार्म हिडन हैप्पीनेस। और सभी को मैं हिडन हैप्पीनेस फैमिली की तरफ से हैप्पी उत्तरायण। और उत्तरायण के समय में देखना कि जो बर्ड्स रहेगा तो धागे से बर्ड्स को कोई जत का इन्फेक्शन या कट ना हो, या उसकी सेफ्टी के लिए भी आप अच्छी रीत से देखो और आराम से पतंग चगाओ। और दूसरी बात है कि जब कोई भी बर्ड्स इंजर्ड हो जाएगा तो उसका हेल्पलाइन नंबर भी हम आपको ये इसके स्क्रीनशॉट दे देंगे और किसका कांटेक्ट कर सकते हो। जो हमारा दाहोद जिला उसके अंदर आप किसी को भी कांटेक्ट कर सकते हो। और इसके बाद हम बताएंगे आपके हमारा जो बर्ड फार्म है उसका छोटा सा व्यू आप देख लिए।